श्रीमद होम रेमेडीज में आपका स्वागत है। और हम आपको बताएंगे कि ब्राह्मी से आप उच्च रक्तचाप और खांसी और बुखार कैसे ठीक कर सकते हैं। पहले हम उच्च रक्तचाप के बारे में बताएंगे, मतलब हाई ब्लड प्रेशर। ब्राह्मी में मौजूद औषधीय गुण रक्तचाप को संतुलित रखते हैं। यदि कोई व्यक्ति उच्च रक्तचाप की वजह से परेशान है तो उसे ब्राह्मी की ताजी पत्तियों का रस शहद में मिलाकर पीना चाहिए। ऐसा करने से रक्तचाप जो है वो नियंत्रण में रहता है। अब हम आते हैं खांसी और बुखार के ऊपर, मतलब कोल्ड और फीवर। तो आप ब्राह्मी लीजिए, शंखपुष्पी, बादाम, छोटी या सफेद इलायची, इन सब का चूर्ण एक समान मात्रा में आपको पानी में घोलकर उसको फिर छान लीजिए। इस पानी में मिश्री मिलाकर रोज सुबह शाम आधा आधा गिलास पीजिए। इससे आपकी खांसी, जुकाम, बुखार सबसे राहत मिलेगी आपको। तो आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।